गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू द लेक्चर ऑफ फाउंडेशन इंजीनियरिंग. इन अ फाउंडेशन इंजीनियरिंग वी आर स्टडिंग राइट नाउ शैलो फाउंडेशन. एंड इन दिस चैप्टर वी हैव स्टडीड अबाउट द बेयरिंग कैपेसिटी ऑफ द सॉइल. नाउ टूडेज वी आर गोइंग टू स्टडी अ सेटलमेंट ऑफ अ फाउंडेशन, फाउंडेशन लोडिंग एंड कंपटीशन ऑफ अ डिजाइन लोड्स. राइट, सो दिस थ्री टॉपिक्स वी आर गोइंग टू स्टडी इन टूडेज लेक्चर. So basically, a geotechnical engineer is called upon to predict the magnitude of a settlement and rate of a settlement of foundation due to structural loads, right? So if a settlement is excessive, it may cause a structural damage. So total settlement of a saturated clay strata under excess effective pressure may be considered as a sum of these three things: immediate settlement, primary consolidation, and secondary consolidation. Right, so before going to start this settlements of foundation, we are going to see which type of settlement of a foundation occurs in a generally soil. So there are two types of settlements are there. First is a settlement under the loads, right, and second one is a due to other causes. Right, so we will going to see how a settlement under the load occurs and how other causes affect our foundation design. So settlement under the loads. So basically, settlement under the loads occur in a three forms, as I have said earlier: intermediate settlement, primary consolidation, and secondary consolidation. Right, so intermediate settlement that called as zero, right, and we denote this as a SI. Primary consolidation, that is a SP, and secondary consolidation, that is SS. As a initial of a name, we are considering a short name of these settlements. So how this occurs? So in immediate settlement, when a partially saturated soil mass is subjected to external loads, a decrease in a volume occurs, an explosion and a compression of air in a voids, and a small decrease in a volume also occurs due to a compression of a soil particles. Right, compression hota hai, uski wajah se kya hota hai ki ये जो सॉइल पार्टिकल्स होते हैं, सॉलिड पार्टिकल्स, उसका वॉल्यूम डिक्रीज होता है क्योंकि उसके अंदर से एयर वॉइड्स जो होते हैं वो रिमूव हो जाते हैं. ठीक है, सो द डिक्रीज इन अ वॉल्यूम ऑफ अ सॉइल मास ड्यू टू कंप्रेशन ऑफ अ सॉलिड पार्टिकल्स, दैट इज नोन एज अ इंटरमीडिएट पार्टी सेटलमेंट. राइट, सो इंटरमीडिएट सेटलमेंट ना हो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं? सो सबसे पहले कॉम्पेक्शन कर देते हैं सॉइल का. ठीक है, तो सॉइल को कॉम्पेक्शन हम लोग क्यों करते हैं? उसका एक वन ऑफ द मेन रीजन है कि इंटरमीडिएट सेटलमेंट ना हो, क्योंकि क्या होता है कि उसके अंदर जो एयर वॉइड्स होते हैं वो धीरे धीरे रिमूव होते हैं, तो क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ द सॉइल मास डिक्रीज हो जाता है, और सडन ये वॉल्यूम ऑफ द सॉइल मास डिक्रीज होता है उसकी वजह से इंटरमीडिएट सेटलमेंट होता है. सेकेंड है प्राइमरी कंसोलिडेशन. सो आफ्टर द इनिशियल कंसोलिडेशन, फर्दर रिडक्शन इन अ वॉल्यूम ऑफ अ सॉइल मास अकर्स ड्यू टू एक्सप्लूजन ऑफ अ वाटर फ्रॉम वॉइड्स. ठीक है, सबसे पहले एयर रिमूव होता है, उसके बाद वाटर रिमूव होता है. सो जो वाटर रिमूव होता है वॉइड्स के अंदर से, उसको हम लोग बोलेंगे प्राइमरी कंसोलिडेशन, और वी कैन ऑल्सो से अ कंसोलिडेशन सेटलमेंट. राइट, so as I said, primary consolidation, that is the short form of this consolidation, that is SP. So in a fine grain soil, the primary consolidation occur over a long time. On the other hand, in a coarse grain soil, the primary consolidation occur rather quickly due to a permeability, because coarse grain soil mein kya hota hai, permeability zyada hoti hai, to usme kya hota hai ki वो क्विक होता है. एज अ वाटर एक्सकेप फ्रॉम अ सॉइल, द अप्लाइड प्रेशर इज ग्रेजुअली ट्रांसफर्ड फ्रॉम अ वाटर इन अ वॉइड्स टू अ सॉलिड पार्टिकल्स, सो इफेक्टिव स्ट्रेस इज इंक्रीज्ड. सो इक्वेशन क्या हो जाएगा, सिग्मा डैश इज इक्वल टू सिग्मा माइनस यू. राइट, एंड लास्ट है सेकेंडरी कंसोलिडेशन. सो सेकेंडरी कंसोलिडेशन को हम लोग एस एस से डिनोट करते हैं. So reduction in a volume continue at a very slow rate even after a excess pore water pressure developed.
by applied pressure is fully dissipated and a primary consolidation is completed. This addition reduction in a volume that is known as a secondary consolidation. राइट सो एक बार तो ऑलरेडी पानी एंड वॉइड्स रिमूव हो गए हैं, ठीक है, आपके सॉइल पार्टिकल्स में से. उसके बाद भी जो धीरे स्लो मोशन में होता है ये सेकेंडरी कंसोलिडेशन, ठीक है, वो वेरी क्विक नहीं होता है. सो ये कंसोलिडेशन होने के बाद धीरे धीरे सॉइल पार्टिकल्स रिडक्शन होते हैं और वॉल्यूम ऑफ द वाटर भी उसके अंदर से रिडक्ट हो जाता है. उसके बाद जो सेटलमेंट होता है, उसके बाद जो वॉल्यूम कम होता है, उसको हम लोग बोलेंगे सेकेंडरी कंसोलिडेशन. सो सेकेंडरी कंसोलिडेशन बिकम्स इम्पोर्टेंट फॉर अ सर्टेन टाइप्स ऑफ द सॉइल, राइट, लाइक अ पीट्स, सॉफ्ट ऑर्गेनिक क्लेज, फॉर अ स्टीफ क्लेज और अ प्री कंसोलिडेशन क्लेज, द कंपोनेंट इज रिलेटिवली स्मॉल. सो टोटल सेटलमेंट एस दैट इज गिवन बाय अ एस आई प्लस एस सी प्लस एस एस बिकॉज समेशन ऑफ दिस ऑल कंसोलिडेशन ऑफ टाइप्स, राइट. सो सेटलमेंट ऑफ अंडर लोड अकर्स इन दिस थ्री वेज. सो वी विल सी क्विकली इंटरमीडिएट सेटलमेंट, उसको हम लोग इलास्टिक सेटलमेंट भी बोलते हैं. सो दैट इज अकर इमीडिएटली आफ्टर द कंस्ट्रक्शन ऑफ स्ट्रक्चर. That is also known as a distortion settlement. It occurs due to a distortion in a foundation, and although is not truly elastic, it is computed using a elasticity theory, and it is denoted by SI, as I have said. मैंने आपको सबसे पहले immediate primary and secondary consolidation क्या है उसका idea दे दिया है. अब हम लोग देखेंगे primary consolidation और उसको consolidation settlement भी बोलते हैं. So that occurs due to a gradual dissipation of a pore pressure induced by external loading and consequently explosion of a water from a soil mass. Hence a volume changes. So important for a inorganic clays, this component is determined using a Tesargis theory of consolidation. Tesargis theory of consolidation that we have studied earlier in a lecture. So and it is denoted by SC. So you can see in this figure, voids भी remove हो जाते हैं, water भी remove हो जाता है. तो उसकी वजह से क्या होता है, explosion of water होता है. ये है पूरा figure, primary consolidation कैसे occur होता है. उसके बाद आएगा secondary consolidation of settlement. So this settlement occurs after a completion of a primary consolidation. It occurs at constant settlement effective stress with a volume change due to a rearrangement of particles. So this component of settlement is due to secondary consolidation. It is significant for a organic soil and it is determined from a coefficient of various type of coefficient of different type of soils, right? For any of mentioned settlement calculation, first we need a vertical stress increase in a soil mass due to a net load applied on a foundation, and a total settlement S is given. As I have said, we have to do a summation of these three settlements, like first SS, SC and SI, right, immediate settlement, primary settlement and secondary settlements. So settlement due to other causes, और कौन से causes से settlement होता है वो हम लोग देखेंगे. So underground erosion may causes a formation of cavities in a subsoil, which when a collapse cause settlement, right. Second आएगा structural collapse of a soil may causes to a dissolution of a material and responsible for a intergranular bond of a grain. So structural collapse of a soil भी एक type का cause है. Temperature changes, because temperature changes की वजह से क्या होता है, आपकी soil में expansion and contraction होता है, ठीक है, shrink होती है और contrast होती है. सो ये एक टेम्परेचर चेंजेस, स्ट्रक्चर कॉलेप्स, अंडरग्राउंड एरोजन. उसके बाद है फ्रॉस्ट हैव अकर्स इन अ स्ट्रक्चर इज नॉट फाउंडेड बिलो द डेप्थ ऑफ अ फ्रॉस्ट पेनिट्रेशन व्हेन व्हेन अ थो अकर्स सेटलमेंट अकर्स, राइट.
फ्रॉस्ट हीव जहाँ पे होती है, फ्रॉस्ट हीव किसको बोलते हैं कि फाउंडेशन में जब जब क्रैक्स होती है तो वहाँ पे पानी भर जाता है, और पानी भर जाता है वो पानी क्या होता है बर्फ़ में, मतलब कि स्नो में कन्वर्ट होता है इन अ विंटर सीजन। तो वो क्या होता है, धीरे धीरे वो उसकी जो क्रैक्स होती है वो एक्सपांड होती है, और उसकी वजह से भी सेटलमेंट अकर होता है। उसके बाद एक है वाइब्रेशंस, वाइब्रेशन एंड सॉक्स, ये है एक कॉजेज ऑल्सो। सो वो सेटलमेंट क्यों करता है, क्योंकि स्पेशली लूज एंड कोहेजन सॉइल्स होती है उसमें अगर हम लोग वाइब्रेशन या शॉक्स पैदा वहाँ पे क्रिएट करेंगे तो क्या होगा, सेटलमेंट हो जाएगा सॉइल का। उसके बाद है माइनिंग सब्सिडेंस ऑफ अ ग्राउंड मे अकर ड्यू टू अ रिमूवल ऑफ अ मिनरल्स एंड अदर मिनरल्स फ्रॉम माइंस, राइट। सो उसके बाद है लैंडस्लाइड्स, ठीक है, लैंडस्लाइड्स की वजह से भी सेटलमेंट होता है। सो लैंडस्लाइड्स अकर इन अनस्टेबल स्लोप्स, जहाँ पे अनस्टेबल स्लोप्स होते हैं वहाँ पे अगर लैंडस्लाइड्स होती है तो देयर मे बी अ सीरियस सेटलमेंट प्रॉब्लम, ठीक है। वहाँ पे क्या होता है, बिल्डिंग कॉलेप्स भी हो सकती है। इफ़ देर आर चेंजेस ड्यू टू अ कंस्ट्रक्शन ऑफ अ न्यू बिल्डिंग नियर एग्जिस्टिंग फाउंडेशन, अगर आपकी एग्जिस्टिंग बिल्डिंग है और उसके बाजू वाली बिल्डिंग में हम लोग कोई चेंजेस कर रहे हैं, ठीक है, तो क्या होता है कि वहाँ पे हम लोग कोई लोड अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। सो स्ट्रेस अप्लाई होने के होता है वहाँ पे, तो उसकी वजह से क्या होता है कि यहाँ ये अपनी जो ऑलरेडी कंस्ट्रक्टेड बिल्डिंग है उसके अंदर स्ट्रेस जनरेट होते हैं, और उसकी वजह से सेटलमेंट ऑफ फाउंडेशन होता है। उसके बाद होता है रिपीटेड लोअरिंग ऑफ अ राइजिंग ऑफ अ ग्राउंड वाटर टेबल इन अ लूज ग्रेन्यूअल सॉइल, सो वो भी एक रीज़न है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे लोड्स फॉर अ सेटलमेंट एनालिसिस, ठीक है। सो कौन से लोड जनरली कैलकुलेट होते हैं फॉर सेटलमेंट एनालिसिस, सो वो होते हैं डेड लोड, लाइव लोड, विंड लोड, स्लो लोड, अर्थ प्रेशर, वाटर प्रेशर एंड अर्थक्वेक लोड, राइट। सो दिस फॉलोइंग लोड्स आर जनरली कंसिडर्ड फॉर अ सेटलमेंट एनालिसिस। सो डेड लोड इंक्लूड्स द वेट ऑफ अ कॉलम, वॉल्स, फुटिंग, फाउंडेशन, बट डू नॉट इंक्लूड द वेट ऑफ अ डिस्प्लेस्ड सॉइल, ठीक है। लाइव लोड डिपेंड्स अपॉन द यूज ऑफ अ स्ट्रक्चर, लाइक दिस लोड्स मे बी टेकन फ्रॉम IS 875 Part 2, इंडियन स्टैंडर्ड कोड ऑफ अ प्रैक्टिस फॉर अ स्ट्रक्चर सेफ्टी ऑफ बिल्डिंग लोडिंग एंड स्टैंडर्ड। सो ये कोड में से हम लोग लोड्स लेते हैं, विंड लोड एंड सिस्मिक लोड्स, ठीक है। सो विंड लोड्स एंड सिस्मिक लोड्स आर शुड बी कंसिडर्ड एंड एप्लीकेबल, हावेवर इफ विंड लोड और सिस्मिक लोड इज लेस देन 25% ऑफ अ कंबाइंड डेड लोड एंड लाइव लोड, इट मे बी निग्लिटेड इन अ डिजाइन, राइट। इफ विंड और सिस्मिक लोड इज मोर देन 25% ऑफ अ कंबाइंड डेड लोड एंड लाइव लोड, देन फाउंडेशन इज डिजाइन सच दैट अ प्रेशर ड्यू टू अ कॉम्बिनेशन ऑफ डेड लोड एंड लाइव लोड विंड लोड डज नॉट एक्सीड बियरिंग कैपेसिटी मोर देन अ 25%, राइट। सो फॉर अ फाउंडेशन रेस्टिंग ऑन अ कोर्स ग्रेन सॉइल्स द सेटलमेंट शुड बी एस्टिमेटेड कॉरस्पॉन्डिंग टू अ फुल डेड लोड एंड लाइव लोड एंड विंड लोड, सो इन दस इन अ सच सॉइल सेटलमेंट अकर्स इन अ शॉर्ट टाइम। इन अ फॉर अ फाउंडेशन ऑन ऑफ अ फाइन ग्रेन सॉइल द सेटलमेंट्स आर एस्टिमेटेड कॉरस्पॉन्डिंग टू अ परमानेंट लोड्स, सो ऑल लोड्स आर लाइव लोड्स इज ड्यू टू अ फिक्स इक्विपमेंट्स आर टेकन एज अ परमानेंट लोड। जनरली वन हाफ ऑफ अ लाइव लोड इज टेकन एज अ परमानेंट, हावेवर इंजीनियरिंग जजमेंट इज रिक्वायर्ड टू असर्टेन द परमानेंट लोड्स, राइट। सो लेट्स सी ऑल द लोड्स। सो डेड लोड, जैसे मैंने आपको बताया कि डेड लोड इंक्लूड वेट ऑफ अ मटीरियल्स परमानेंटली फिक्स टू अ स्ट्रक्चर सच एज बीम, कॉलम, फ्लोर्स, वॉल्स एंड अ फिक्स सर्विस इक्विपमेंट्स। इट कैन बी कैलकुलेटेड इफ साइज एंड टाइप ऑफ अ स्ट्रक्चर मटीरियल आर नोन, देर इज अ प्रॉब्लम इन एस्टिमेटिंग अ सेल्फ वेट ऑफ अ डेड लोड, राइट, बिकॉज सेल्फ वेट इज इनिशियली अज्यूम एंड स्ट्रक्चर इज डिजाइन। द वेट इज कैलकुलेटेड फ्रॉम अ डिजाइन डायमेंशन एंड कंपेयर्ड विद द अज्यूम वेट। लाइव लोड, सो लाइव लोड्स आर मूवेबल लोड्स दैट आर नॉट परमानेंटली अटैच टू द स्ट्रक्चर, राइट। एज वी ऑल नो लाइव लोड किसको बोलते हैं, सो लाइव लोड मूवेबल लोड होता है। सो दिस लोड आर अप्लाइड ड्यूरिंग अ पार्ट ऑफ इट्स फुल यूजफुल लाइफ।
Loads due to a people, goods, furniture, equipment, etc., considered in a live load, as we all know, because we have studied this load since in a first semester of engineering. Loads due to a people, goods, furniture, equipment, that all are considered in a live load. It is difficult to estimate the live load accurately because these are specified by local building codes, right? Wind load. So wind loads act on a exposed surface of a structure, and this load depends on a velocity of a wind, because velocity of the wind agar high hogi to wind load bhi aapka zyada aega, and it is also depends on a type of a structure. Wind loads are specified by a building codes. ठीक है, विंड लोड हम लोग बिल्डिंग कोड्स में से ही लेते हैं. विंड लोड क्या होता है, बेसिकली आप लोकेशन के हिसाब से भी फाइंड आउट कर सकते हैं. उसके बाद है स्नो लोड्स. सो स्नो लोड्स आर अकर ड्यू टू एक्यूमुलेशन ऑफ अ स्नो ऑन अ रूफ एंड एक्सटीरियर फ्लैट सर्फेसिस इन अ कोल्ड क्लाइमेट्स. ठीक है, वो हॉट क्लाइमेट वाली कंट्री में तो कैलकुलेट ही नहीं होंगे. द यूनिट वेट ऑफ अ स्नो लोड इज यूजली टेकन एज अ 1 kN पर स्क्वायर मीटर. अर्थ प्रेशर. सो अर्थ प्रेशर प्रोड्यूस अ लेटरल फोर्स अगेंस्ट द स्ट्रक्चर बिलो द ग्राउंड सर्फेस और अ फील्ड सर्फेस. So earth pressure is normally treated as a dead load. Water pressure. So like earth pressure, water pressure also produce a lateral force against the structure below the water level. ठीक है, water level के below में वो उसके opposite side lateral force लगाता है structure के. Earthquake pressure. So the force due to a earthquake may be a vertical or a lateral or a torsional on a structure in any direction. कॉम्पिटिशन ऑफ अ डिज़ाइन लोड्स. हम लोग डिज़ाइन लोड का कॉम्पिटिशन कैसे करते हैं उसके बारे में थोड़ा डिस्कशन करेंगे. सो डेड लोड एंड लाइव लोड आर कम्पिटेड बाय अ ट्राइबिटरी एरिया मेथड, राइट? वो हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ लिया है. सो इन अ ट्राइबिटरी एरिया मेथड दैट इट इज़ अज्यूम दैट अ कॉलम कैरीज अ लोड ऑन अ फ्लोर एरिया एनक्लोज बाय अ लाइन इक्विडिटेंट फ्रॉम अ एडजेसेंट कॉलम. लाइव लोड्स आर अ टेम्पररी एंड ट्रांजियंट. A part of it may act for a duration that may include a settlement, especially for a cohesive soil. So live load are referred from IS 875. as maine aapko bataya ki IS 875 hum log already padh ke aaye hai part 2. theek hai, jiske andar hame live load milta hai aur wo hai Indian standard code of a practice for a structure safety of a building. theek hai, उसके बाद है दैट इज ऑल्सो अज्यूम दैट अ विंड लोड एंड अर्थक्वेक लोड डू नॉट एक्ट साइमेटेनियसली. सो अकॉर्डिंग टू IS 1904-1978 फाउंडेशन शुड बी प्रोपोर्शन फॉर अ कॉम्बिनेशन. ये कॉम्बिनेशन हमें देखना चाहिए. सो डेड लोड प्लस लाइव लोड एंड डेड लोड प्लस लाइव लोड एंड विंड लोड और अ सिस्मिक लोड. विंड और सिस्मिक दोनों में से एक ही हम लोग ले सकते हैं. If a wind load is less than 25% of total dead load and live load, then it may be neglected. जैसे मैंने आपको भी बताया कि जो total wind load है वो हमारे कोई भी structure के ऊपर जितना dead load and live load लगता है उसके 25% से कम है. ठीक है, तो हम लोग उसको neglect करेंगे while designing of a particular structure. But अगर आपका foundation pressure जो सेफ बेरिंग कैपेसिटी है वो मोर देन 25% है, देन कॉम्बिनेशन ऑफ डेड लोड एंड लाइव लोड एंड विंड लोड, देन वी हैव टू कैलकुलेट दिस लोड इन अ डिज़ाइन ऑफ स्ट्रक्चर. सो गाइज, बेसिकली आज हम लोगों ने लेक्चर में क्या देखा. सो सेटलमेंट ऑफ फाउंडेशन देखा. सेटलमेंट ऑफ फाउंडेशन के कितने टाइप्स होते हैं, मतलब कैसे अकर होता है. सो ड्यू टू लोड अगर वो अकर होता है तो उसके तीन टाइप्स होते हैं, इमीडिएट सेटलमेंट, प्राइमरी कंसोलिडेशन एंड सेकेंडरी कंसोलिडेशन. सो एज यू ऑल नो, इमीडिएट सेटलमेंट किसको बोलते हैं, तो जैसे आपके सॉइल मास के ऊपर अगर कोई एक्सटर्नल लोड अप्लाई होता है तो उसके अंदर से जो वॉइड्स होते हैं वो रिमूव हो जाते हैं.
ठीक है। सो वॉइड्स रिमूव होने के बाद क्या होता है, वॉल्यूम कम हो जाता है आपके सॉइल पोर्शन का। सो जो वॉल्यूम कम होता है उसको बोलेंगे हम लोग इमीडिएट सेटलमेंट। प्राइमरी कंसोलिडेशन किसको बोलेंगे, सो इमीडिएट सेटलमेंट हो जाता है, उसके बाद धीरे धीरे उसके अंदर से वाटर भी रिमूव होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। सो ये जो वाटर रिमूव होता है उसकी वजह से वॉल्यूम ऑफ द सॉइल कम हो जाता है, और उसकी वजह से जो सेटलमेंट होता है उसको हम लोग बोलेंगे प्राइमरी कंसोलिडेशन। एंड सेकेंडरी कंसोलिडेशन क्विकली नहीं होता है, वो धीरे धीरे अकर करता है। जो प्राइमरी कंसोलिडेशन होता है उसके बाद ये सेकेंडरी कंसोलिडेशन होना स्टार्ट होता है। सो बेसिकली टोटल सेटलमेंट हम लोगों को कैसे मिलता है, एस इज इक्वल टू एस आई प्लस एस सी प्लस एस एस, मतलब इंटरमीडिएट सेटलमेंट, कंसोलिडेशन सेटलमेंट एंड सेकेंडरी कंसोलिडेशन, ठीक है। इन दोनों का समेशन करेंगे इन तीनों का तो हमें फाइनल सेटलमेंट ऑफ फाउंडेशन मिल जाएगा। सेटलमेंट ऑफ फाउंडेशन में कितने कितने लोड लगते हैं वो हम लोगों ने देखा, एंड हम लोगों ने देखा कि उसको कैलकुलेट कैसे करते हैं, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में आगे का पढ़ेंगे। तब तक आपको अगर ये पर्टिकुलर लेक्चर में कोई प्रॉब्लम है या कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कॉल करके या गूगल मीटिंग पर पूछ सकते हो। थैंक यू सो मच एवरी वन फॉर लिसनिंग दिस लेक्चर।